खबर शामिल करते हैं कराची से। कराची रेलवे की 3 रोज के दौरान कब्जा माफिया के खिलाफ एक और कामयाबी। हैदराबाद शहर में रेलवे की जमीन पर गैर कानूनी तौर पर कायम एक और पेट्रोल पंप को वारगुजार करवा लिया गया। ऑपरेशन रात देर से आटोबान रोड पर किया गया। पेट्रोल पंप 15,500 मजीद फुट जमीन पर मुहित था। जमीन पर कब्जे को 10 साल से जायद का अरसा गुजर गया चुका था। रेलवे पुलिस ने जिले पुलिस की मदद से ऑपरेशन किया। कराची रेलवे पुलिस ऑपरेशन लैंड रिट्रीवल का आगाज कर चुकी है। हैदराबाद में रेलवे की जमीन पर 8 पेट्रोल पंप गैर कानूनी तौर पर कायम है। ऑपरेशन लैंड रिट्रीवल में उन 8 पेट्रोल पंप्स को जमीन पर वारगुजार करवाई जाएगी।